नमस्कार। सद्भावना आयुर्वेद में आपका स्वागत है। आज हम लोग प्रोडक्टिव कफ अर्थात बलगमी खांसी के ऊपर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि बलगमी खांसी होती क्या है या प्रोडक्टिव कफ होता क्या है। खांसना हमारे श्वसन अंगों के लिए लाभदायक है, क्योंकि खांसकर हम श्वसन अंगों से हानिकारक तत्वों जैसे धूलकणों, बलगम, धुआं, एलर्जेंस को शरीर से बाहर निकालने का काम करते हैं, यानी श्वसन अंगों से बाहर निकालते हैं। लेकिन हमारे श्वसन अंगों में विशेष विकृति के कारण श्वसन तंत्र में सूजन और बलगम हो जाता है, जिसे सांस फूलना, खांसी आना, छाती में दर्द आदि लक्षण दिखाई देने लगते हैं। अब दोस्तों, ये जो खांसी होती है दो प्रकार की होती है। एक ड्राई कफ यानी सूखी खांसी, और दूसरी प्रोडक्टिव कफ जिसे बलगमी खांसी कहते हैं। अब इनके कारणों को हम लोग जान लेते हैं कि कारण क्या है, क्योंकि आयुर्वेद में इसको कफ दोष के नाम से जाना जाता है। तो अब हम लोग देखेंगे कि इसके कारण क्या क्या हैं। एक तो कोल्ड के चलते हो जाता है, या स्मोकिंग, या एलर्जिक इन्फेक्शन हो गया। अब एलर्जिक इन्फेक्शन या तो एयर पार्टिकल्स के चलते हो सकता है, इंडस्ट्रियल पॉल्यूशन है, एलर्जिक इन्फेक्शन के चलते हो जाता है। और दूसरा एक इन्फेक्शन जो आरटीआई का होता है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, उसमें या तो वायरल हो सकता है या बैक्टीरियल हो सकता है, जिसके चलते निमोनिया या एक अस्थमा, और ये जिसको दम्मा भी कहते हैं, और दूसरा एक पल्मोनरी ऑब्स्ट्रक्टिव डिजीज होता है, या ट्यूबरकुलोसिस के चलते भी हो सकता है, ब्रोंकिएक्टेसिस के चलते भी छाती जाम हो सकता है, या सिस्टिक फाइब्रोसिस के चलते भी हो सकता है। यदि ब्रोंकाइटिस है तो एक्यूट भी हो सकता है और क्रोनिक भी हो सकता है, और कभी कभी डस्ट पार्टिकल्स के चलते भी हो जाता है, यानी जिसको जिस चीज़ से एलर्जी है उससे हो जाता है। अब इनके लक्षणों में हम देखेंगे कि एक्चुअल बलगमी खांसी में क्या क्या होता है। तो दोस्तों, एक तो खांसी होगी, दूसरा छाती में दर्द होगा, भारीपन होगा, कभी हल्का बुखार या कभी ज़्यादा भी बुखार हो सकता है, शरीर में दर्द होना, थकावट होना, गले में दर्द, और कभी कभी व्हीजिंग यानी सांस फूलना, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ यानी जल्दी जल्दी सांस लेना छोड़ना, ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, चेहरे पर साइनोसिस का प्रॉब्लम भी हो सकता है। और इसमें हम लोग ये देखते हैं कि जो कफ आता है तो या तो फ्रोथी होगा यानी झगदार होगा, या पुरुलेंट स्पुटम यानी जो पुरुलेंट होगा, यानी जो एकदम बिल्कुल लगेगा कि अंदर जख्म हो गया है, पीला पीला आएगा। तो उसमें या तो येलो बिल्कुल होगा या ग्रीनिश येलो होगा। तो इस पोजीशन में जब कोई किसी डॉक्टर के पास जाता है तो डॉक्टर ऑन द एग्जामिनेशन ऑफ चेस्ट, तो यदि वो स्टेथोस्कोप लगा करके चेस्ट का एग्जामिन डॉक्टर करते हैं या वैद्य करते हैं, तो उसमें रंकस यानी छाती में आवाज़ आना शुरू हो जाता है, या कभी कभी क्रेपिटेशन का साउंड मिलता है। तो ऐसी स्थिति में जो डॉक्टर है वो जो डायग्नोसिस कराते हैं तो आपको एडवाइस करते हैं कि आप सीबीसी कराइए, ईएसआर कराइए। यदि ये लैब टेस्ट में कुछ उनको मिलता है तो आगे वो सीएक्सआर यानी चेस्ट एक्सरे के लिए आपको एडवाइस करेंगे। यदि चेस्ट एक्सरे में पूरा फाइंड नहीं हो पाता है या कुछ थोड़ा मोड़ा आता है तो सीटी चेस्ट के लिए लोग एडवाइस करते हैं कि आप सीटी चेस्ट कराओ दोस्तों। लेकिन आम जो क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज होती है या अस्थमा होता है, उसमें ये देखा जाता है कि कुछ आयुर्वेद की जो परंपरागत मेडिसिनें हैं, तो ये प्राकृतिक चिकित्सा बहुत ही अच्छा काम करती है, और कफ के साथ साथ हमारे इम्यून सिस्टम को भी बूस्ट करती है। तो उसमें हम लोग क्या एडवाइस करते हैं
कि मुलेठी 150 ग्राम, सौंठ 50 ग्राम, हल्दी 150 ग्राम और पीपली 50 ग्राम। इसका महीन का परछान चूर्ण बना करके और खाना खाने से पहले छोटे चम्मच से 1 चम्मच का काढ़ा बना लेना है। और वह काढ़ा जब तक पूरा गर्म रहे, उस काढ़े को क्या करना है कि पहले भाप लेना है, यानी लंबा, कभी मुंह से कभी नाक से सांस लेना है और छोड़ना है। सांस लेना, भाप लेना तो आप लोग समझते ही होंगे कैसे भाप लिया जाता है। और जैसे वह जो क्वाथ है पीने लायक हो जाए तो आराम से वो 1 कप हमको लेकर के खाना खाने से आधा घंटा पहले पीना है। तो इससे क्या होगा कि जो भी हमारे छाती का जमा हुआ बलगम है वो बाहर निकलने लगता है और हमारा फेफड़ा भी मजबूत होता है। अब क्या करते हैं कि खाना खाने के बाद से दूसरी मेडिसिन जो है वो वासारिस्ट 10 ml बराबर पानी मिला करके सुबह शाम देने के लिए एडवाइस हम लोग करते हैं। एक तीसरी मेडिसिन है जो बहुत ही अचूक है कि प्रवाल पेस्टी किसी अच्छी कंपनी का ले करके, डाबर बैद्यनाथ जिसका आपको आराम से मिल जाता है, तो 125 mg उसको क्या करना है कि पान का एक पत्ता ले लेना है और उस पर शहद लगा देना है, यानी मधु लगा देना है। यदि घर की बनाई हुई निकाली हुई मिल जाए तो बहुत अच्छा, नहीं तो किसी अच्छी कंपनी का ले करके शहद उस पर लगा करके और 125 mg से 250 mg के बीच में अपने शरीर के क्षमता के अनुसार उस पर प्रवाल पेस्टी रख करके, और उसको क्या करते हैं कि जैसे पान हम लोग खाते हैं वैसे ही उसको धीरे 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 चबाते जाना है और उसका रस चूसते जाना है। दोस्तों, यदि इसको 1-2 महीना किया जाए तो पता चलता है कि हमारा जो पल्मोनरी ऑब्स्ट्रक्टिव डिजीज है या अस्थमा का प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे सॉल्व होने लगा। फेफड़े में इतनी ताकत आ जाती है और फेफड़े के लिए एक रेजुविनेटिंग टॉनिक का भी ये काम करता है। तो अब ये तो आपको खुद बनाना है, लेना है, लेकिन यदि रेडीमेड आप लेना चाहें कि नहीं हमसे तो इतना हो नहीं पाएगा, तो आप वैद्य रत्नम का अगस्ता रसायन ले लीजिए और वो खाना खाने से पहले 1-1 चम्मच सुबह शाम गुनगुने पानी के साथ ले लीजिए। या अगस्ता रसायन यदि ना मिले तो कंटकारिया औलेह एक आता है जो बैद्यनाथ कंपनी का भी आता है, बाकी और कई कंपनियों का भी है, तो आप ले करके सेम वैसे ही गुनगुने पानी से सुबह शाम लीजिए। और खाना खाने के बाद वसारिस्ट ले करके आप 10 ml से 15 ml के बीच में बराबर पानी मिला करके सुबह शाम लीजिए, आपको भरपूर फ़ायदा मिलेगा। लेकिन देखिए, केवल दवा से ही आदमी को आराम नहीं मिलता है, कुछ परहेज करना पड़ता है। और वो परहेज क्या आपको करना है, जैसे जंक फूड है, ज़्यादा गर्म मसाला है, यदि धुआं धुक्कन से आपको एलर्जी है, जैसे अगरबत्ती हुआ, सिगरेट हुआ या स्मोकिंग हुआ, तो ये जितने एलर्जेंस है उससे आपको अपना दूरी बना करके रहना है। यदि मौसम के बदलाव के चलते आपको प्रॉब्लम होता है तो उसके लिए भी सजग आपको रहना होगा। फिर दही, दूध, ये भी कफ को ज़्यादा बढ़ाता है, चूँकि आयुर्वेद में इसको कफ दोष कहा जाता है। तो कफ दोष दही और दूध से बहुत बढ़ता है ज़्यादा। फिर आपको ठंडे खाद्य पदार्थ, ठंडा पानी, धूम्रपान, डस्ट, केला, खट्टा फल, इससे आपको परहेज करना होगा। और पथ्य में दोस्तों आपको क्या क्या लेना है, जैसे हरा साग सब्जी लेना, ताज़ा फल फ्रूट लेना, गुनगुना पानी पीना, लहसुन खाना, अदरक खाना, शहद। और यदि जो मांसाहारी हैं वो यदि सिरुआ पीते हैं तो वो भी उनके लिए, चूँकि कफ को क्या करता है कि फाड़ देता है, और जब जैसे कफ गिर जाता है तो उस आदमी को, जो कफज प्रकृति का आदमी है, तो उसको काफ़ी राहत मिलने लगती है और आराम से वो सांस लेने लगता है। फिर उसको आंवला खाना चाहिए, तो आंवला अकेले नहीं, आंवला, काली मिर्च मिला करके शहद के साथ ले करके, फिर अंगूर, चुकंदर, पालक, रोटी, अरहर की दाल आदि ले सकता है। और
जितना आपसे ये बताया गया है कि क्या खाना है क्या नहीं खाना है, इसका ध्यान रखते हुए जब ऊपर वाली दवाओं को आप लीजिएगा जो पहले बताई गई है, तो आपको उससे भरपूर फ़ायदा मिलेगा। यदि हमारा वीडियो आपको पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अधिक से अधिक लोगों में शेयर कीजिए, जिससे जन समुदाय को लाभ मिल सके। नमस्कार।